बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद जावेद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल विलेज व्लॉग्स। इतनी मसरूफ़ लाइफ में से आखिर हम लोगों ने टाइम निकाल लिया व्लॉग बनाने का। अवैस को भी आज टाइम मिला है, मियाँ वाली में जा रहे हैं, छोटी मोटी शॉपिंग करनी है। तो चलिए जी, हमारे साथ व्लॉग में बहुत मज़ा आने वाला है इंशाल्लाह। वीडियो को आखिर तक देखना, स्किप मत करना। की वजह से काफ़ी सड़कें ख़राब हो चुकी हैं हमारे गांव में। यही एक होता है मसला, जो कच्ची सड़कें हैं वो ख़राब हो जाती हैं। चेक पोस्ट से गुजर रहे हैं, लेकिन ये तो भाई पुलिस वाले खुद आ गए हैं। आगे चेक पोस्ट है, आज देखो आगे एक और चेक पोस्ट आ रही है। दुआ करते हैं कि आज सही सलामत गुजर जाए। जब भी आएँ तो अवैस के दोस्त के घर तकरीबन लाजमी हाज़िरी देते हैं कि अवैस का बहुत ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड है यूनिवर्सिटी में। तो यहाँ पर आएँ, थोड़ा हेलो हाय करके फिर जाएंगे इंशाल्लाह शॉपिंग करके, फिर इंशाल्लाह घर वापस जाएंगे। वालेकुम जी। क्रिप्टो मास्टर सुना, क्रिप्टो मास्टर इंशाल्लाह तो अवैस दी चैनल आई थी व्लॉगिंग वाला। वो यूनिवर्सिटी दे तो व्लॉग बनाए करे तो एमन ते मुस्तफा आते बाटा शॉप मियाँ वाली। यहाँ पर ये अवैस के शूज़ पसंद करते हैं। ये ला लिया 2999 1799 सेल की वजह से 2999 से 1799 हुए। ये इधर ही यार चमड़ा थे वो ही आला है ना, ये डिज़ाइन ये बड़ा कमाल है। फाइनली जी अवैस के लिए शूज़ हमने पसंद कर लिए। वैसे तो इसकी कीमत 2500 थी, लेकिन सेल की वजह से 1500। जो शूज़ हमें पसंद है वो तो बड़ा निकल पड़ा है, एक ही नंबर मिलेगा उसमें, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। वाले शूज़ हमें पसंद है तो उनका तो साइज़ हमें मिला नहीं, खुले वो निकल पड़े हैं। अभी कोई और दुकान पर चेक करते हैं। सेल का यही मसला होता है कि जो शूज़ सामने पड़ा होता है बस वही अगर साइज़ में पूरा आ जाए, पसंद आ जाए तो। ये सारे सेल वाले भाई जी, सेल वाले सारे ये भी डिस्काउंट देने लगे हैं, वही सारे डिस्काउंट हैं शॉप से। ये वाला अवैस को फूड पसंद आ गए तो इसमें 1 नंबर कम ले रहे हैं। प्राइस है 2799 से डिस्काउंट होके 1950। इस मशीन पे ये वाला कोड लगाएं तो वो बिल निकल आता है। साथ में एक शाइनर भी परचेज़ कर लिया है और ये सॉक्स भी। ये देखें जी, बारिश के बाद मियाँ वाली की सूरत हाल, ये कितनी गंदी सड़क हुई है। ये देखें जी, ये देखें मियाँ वाली की मोटरवे।
आप हमारे दिवाली को नहीं, मियाँवाली में तकरीबन हर सड़क बन चुकी है, लेकिन इस सड़क की वजह से ना पूरा मियाँवाली बदनाम हुआ वो है कि कई लोग कहते हैं कि इस जगह की आके वीडियो बना लेते हैं, कहते हैं कि इमरान खान के शहर की सूरत हाल देखें। हालांकि माशाल्लाह से हर जगह छोटे से छोटे देहात में सड़क बन चुकी है, लेकिन पता नहीं अभी इंतज़ामिया की नाअहली की वजह से ये सड़क क्यों। अभी काम शुरू हो रहा है, इस पे काम शुरू हो रहे हैं, इंशाल्लाह बनेगी। इमरान खान रोड है बड़ा, हम तो बाद में बनेगा इंशाल्लाह जून में। अच्छा, वन वे बने थी। अच्छा, ज़्यादा ट्रैफिक थी गई, हाँ सी पैक की वजह से काम इंशाल्लाह तरक्की जारी है मुल्क की। हम इमरान खान के साथ हैं, इंशाल्लाह पाकिस्तान एक दिन ज़रूर तरक्की करेगा इमरान खान साहब की क़यादत में। बस ये थोड़ी सी जगह रही हुई है, ये भी इंशाल्लाह जल्द बन जाएगी। ये देखें मियाँवाली की छोटी तरीन गली, मियाँवाली की छोटी तरीन MC हाई स्कूल वाली गली मेरे ख्याल में इसे बोलते हैं। तो इससे हम लोग जी गुजर रहे हैं, शॉर्टकट ले रहे हैं। जी फ्री नंबर वाला हम लोगों ने बार्बर ढूंढ लिए, अवैस की दाढ़ी जहाँ से बनवाते हैं। आज तक किसी नए बार्बर के पास नहीं गए, लेकिन आज एमरजेंसी की वजह से ये एक चाचा फ्री बैठे थे तो इनसे दाढ़ी बनवाते हैं। देखते हैं कि चाचा किस तरह से हमारी दाढ़ी बनाते हैं, हमारे लड़के की। जितने भी काम थे हम लोगों के मियाँवाली में वो हम लोग सारे समेट के ख़त्म करके आ चुके हैं। आप लोगों ने देखा कि जितने भी काम थे वो अवैस के थे, मेरा कोई भी काम नहीं था। उसने जस्ट बोला कि मेरे साथ आओ तो व्लॉग भी बना लेंगे, और उसने कोई तैयारी करनी थी किसी बहुत ज़्यादा बहुत इम्पोर्टेंट, मैं आपको बता दूं बहुत इम्पोर्टेंट जगह पर उसने जाना है आज शाम को, तो उस हवाले से वो व्लॉग बनाएगा। मेरे चैनल के लिए पहला व्लॉग अवैस की तरफ से बनेगा, तो वो इंशाल्लाह मैं अपने चैनल पर अपलोड करूंगा। अवैस ने कहाँ पर जाना है, क्यों वो शॉपिंग कर रहा था, ये देखने के लिए आप लोग मेरे अगले व्लॉग का इंतज़ार करें। तो जल्द मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें। आप लोगों की मोहब्बत से ही मैं आगे बढ़ूँगा, तो आप लोगों की बहुत बहुत जो है वो मेहरबानी होगी। तो जल्द मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आखिर में आप लोगों को आज का मौसम दिखाते हैं। सुबह भी आप लोगों ने देखा ऊपर कितने बादल छाए हुए थे, सूरज बिल्कुल छुपा हुआ था, लग ही नहीं रहा था कि आज धूप निकलेगी। और अभी जैसे ही हम लोग वापस आए तो माशाल्लाह से धूप निकल आई है। सुबह तो बड़े बादल थे, अभी देखें माशाल्लाह से मौसम काफ़ी खुशगवार हो चुका है। तो इसी के साथ व्लॉग का इख्तिताम करते हैं। जल्द मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।